Welcome viewers to another very special episode of Your Britain's Yes, Your Britain, every Monday 5 p.m. UK time, only on Country TV Sky Channel 772, broadcasting to over 180 countries around the globe. Yes, 180 countries watching this live transmission of Your Britain Live. Once again, thank you very much to each and every one of you for your continuous love and support for Your Britain and for Country TV, making it your number one entertainment channel. Thank you very much to each and every one of you. As you know, Your Britain, every week we have a new topic, a new face where we discuss issues that really affect us here in the United Kingdom and right across the globe. And for that reason, we do have a special guest in the studio, and we'll be talking about something which has been taking place last weekend or so, last Friday, I believe, where we had a member of parliament who has been stabbed a couple of times, and due to the stabbings we have lost him, unfortunately. A very sad case. However, we can't discuss the criminal side of things, but we can discuss the issue of the stabbings and how to protect member of parliaments and other institutions and other individuals and representatives in our community. We'll be talking about that. But just before I do that, let me remind you, Your Britain, if you've missed this program, this episode this evening, nothing to worry about. You can catch us back on Friday 2 p.m. where you can see the repeat show, and also on social media website which belongs to Country TV, Facebook, YouTube, and many other media channels which we broadcast our programs on. So there is no reason for you to miss Your Britain Live. Landline number, if you want to call us, this is a live telecast, is 01215024304. Live call 0300 770 2246. And if you want to WhatsApp me, I think many people do WhatsApp me in this show, which is 0776 598 7635. These are a couple of ways you can contact me, and also through my own Facebook, which is Shehzad Iqbal. All the programs are going live out there. So let me also remind you that especially this is the blessed month of the Holy Prophet's birthday. We're going to be, of course, congratulating all our communities, particularly the Muslim community, throughout these 12 days or so. They are celebrating. All the mosques are being lighted up around the country, around the world, I would say, India, Pakistan, Bangladesh, all the Islamic states are celebrating the Prophet's birth as well. So, main apni taraf se जितने भी हमारे कांची टीवीज के व्यूअर हैं और जहां जहां मेरी आवाज जा रही है, एक गालबन 180 मुल्क है जो ये प्रोग्राम लाइव देखता है. वन ऑफ द हाईली रेटेड प्रोग्राम्स व्हिच हैव बीन वॉच्ड अराउंड द वर्ल्ड. तो मैं अपनी तरफ से, योर ब्रिटेन की तरफ से और कांची टीवी की तरफ से, जितने भी हमारी बहन भाई हैं, मुस्लिम्स या नॉन मुस्लिम्स हैं, हमारी तरफ से आप तमाम को बहुत बहुत मुबारक हो ऑन दिस होली and blessed month where the Prophet, peace be upon him, Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, was born, and we are celebrating that around the world. Lekin aaj ka jo topic hai वो ये है कि पिछले चंद दिनों में आपने ये न्यूज़ सुना है. बड़ा अफसोस के साथ मुझे ये कहना पड़ता है कि इस मुल्क के अंदर भी ये दूसरा या बल्कि तीसरा ये इंसिडेंट है कि जहां हमारे एमपी है कंसर्वेटिव के, डेविड एमिस, जिनको कत्ल किया गया, जिनको कितनी बार स्टब किया गया, मल्टीपल टाइम्स उनको स्टब किया गया. अभी तो पुलिस कह रही है कि उन्होंने गिरफ्तारी कर ली है लास्ट कपल ऑफ डेज़ को, जहाँ उन्होंने को एक स्टेट टेररिज्म एक्ट के हवाले से उन्होंने उस आदमी को, उस शख्स को गिरफ्तार किया हुआ है. अभी हमें नहीं पता है कि उसका आउटकम क्या होगा, क्योंकि ज़ाहिर है क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स हैं, तो उसके बारे में तो बात हम नहीं कर सकेंगे. लेकिन ये ज़रूर हम बात करेंगे कि आया इस मुल्क में, जिस मुल्क ने हमको सब कुछ दिया है, हमारे बच्चों को दिया है, हमारे फ्यूचर जनरेशन को उन्होंने सब कुछ दिया, और क्योंकि हमारे पास तो कोई चॉइस है नहीं. जो सीधी बात है, लोग तो कहते हैं नहीं जी, हम इंडिया भी जा सकते हैं, पाकिस्तान भी जा सकते हैं, बांग्लादेश भी जा सकते हैं. अरे भाई, सच्ची बात है, हम कहीं के नहीं, हम यहाँ के, हमारे बच्चे भी यहाँ पैदा हुए, तो क्यों हम इस अपने मुल्क को ऐसे टैग के साथ हम इसको टैग लगा रहे हैं कि हमने ये किया, वो किया. तो जिस प्लेट में ये कोई भी दीन या मज़हब हो, कोई भी मज़हब हो, ये कहता है कि अपने घर में आप या जिस प्लेट में आप खाते हैं, उस प्लेट के अंदर अगर आप ऐसी हरकतें करते
तो ये किसी के लिए अच्छा नहीं होता है। मैंने कितनी बार पहले भी प्रोग्रामों में कह चुका हूँ, अब भी कह रहा हूँ कि खुदा रा ये हमारा मुल्क है, इस मुल्क की हफाजत करना हमारा काम है, यह मुल्क हमारे बच्चों का मुल्क है, ये मेरा मुल्क है। और मैंने लाइव टीवी पे हज़ार बार इस पर कांची टीवी पर भी कहा, और पहले भी जितने टीवी स्टेशन पर मैं काम करता था मैं ये कहता था कि भाई ये हमारा मुल्क है और हमारा मुल्क हमारे लिए सबसे पहले है। तो मुझे अफसोस के साथ ये कहना पड़ता है कि ये जो इंसिडेंट हुआ था पिछले दिनों में उसके हवाले से भी बात करेंगे। और बल्कि इंडिया पाकिस्तान बांग्लादेश के अंदर भी ये हरकतें होती थी कि किसी वज़ीर आज़म की जान ले ली है, किसी सियासतदान की जान ली है, किसी को यहाँ पे मार दिया है, वहाँ पे मार दिया है, ये क्या एक सिस्टम है। तो इसके हवाले से आज मेरे साथ जो मेरे मेहमान हैं, गालबन आपने पहले इनको पहले भी यहाँ पर कांची टी वी पर देखा है और आज भी आपके देख रहे हो आप इनको, मेरी मुराद द वन एंड ओनली मिर्ज़ा फैसल महमूद साहब। ये इनकी ख्वाहिश थी कि एक तो मिलाद के हवाले से भी बात करेंगे और दूसरा ये है कि आज क्योंकि यहाँ पे मैंने एक और प्रोग्राम करना इसी मौजू पर करना है मैंने, जो एमपी के हवाले से जो ये स्टैबिंग के हवाले से, क्योंकि एक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट और कम्युनिटी के बहुत एक्टिविस्ट हमारे में जिन्होंने मुझसे रब्ता किया कि भाई हम इस पर बात करना चाहते हैं, लेकिन वो नेक्स्ट वीक या फॉलोइंग वीक जो है ना इस पर हम दोबारा बात करेंगे। लेकिन मिर्ज़ा साहब की ख्वाहिश थी कि मैं इस पर आके पहले बात करूं। तो जनाब आला मिर्ज़ा साहब, ये आपका चैनल है, आप लोग इसको सपोर्ट करते हैं, आप लोग इसके साथ चलते हैं, ये आपका प्रोग्राम है और मैं भी आपका हूं। तो ये है कि आज मुझे बहुत खुशी हुई है कि एक बार दोबारा आप फिर यहाँ पे आए। ऑफिशियली वेलकमिंग यू टू योर ब्रिटेन एंड ऑन कांची टी वी सर। बहुत शुक्रिया शहजाद। या साहिब अल जमाल व या सैयद अल बशर मुझकल मुनीर लकत नूर अल कमर लमकुन सनाहु कमा कान हक्कहु बादस खुदा बुजुर्ग तो ही किस्सा मुख्तसर। शहजाद मैं आपका बेहद मशकूर हूँ, आज एक दफ़ा फिर आपने अपने ब्यूटीफुल प्रोग्राम योर ब्रिटेन के अंदर इन्वाइट किया और एक और इशू पे आप डिस्कस करना चाहते हैं। उस मौजू पे जाने से पहले, क्योंकि रबीउल अव्वल का महीना चल रहा है तो ये आपका प्रोग्राम दुनिया के 180 ममालिक में देखा जाता है, तो आपके इस टीवी प्रोग्राम के तवस्सुत से, इस टीवी के तवस्सुत से मैं न सिर्फ दुनिया भर में बसने वाले मुसलमानों को बल्कि गैर मुस्लिमों को भी आका अलैहिस्सलाम का जश्न विलादत बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करता हूँ। उसकी वजह यह है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ मुसलमानों के लिए ही नहीं बल्कि वह तमाम जहानों के लिए रहमत बना के भेजे गए। तो उसको देखते हुए अब मैं यहाँ पर मौजू ऐसा है कि मैं एक दो बातें यहाँ पे करना चाहता हूँ, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत है। तो एक बार आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम जिब्राइल अलैहिस्सलाम से कहते हैं, जिब्राइल अलैहिस्सलाम आपकी उम्र कितनी है? तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि मुझे अपनी उम्र का तो नहीं मालूम, मगर मैंने एक चमकता सितारा देखा था चार हिजाबों के अंदर, उस एक सितारे को मैं 70,000 साल के बाद देखता था और वो सितारा मैंने तकरीबन 72,000 बार देखा है। तो आप अंदाज़ा लगाएं कि वो कितना अरसा बन जाता है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो पुरनूर सितारा मैं ही हूँ। तो इसी तरह एक दफ़ा हज़रत जाबिर अलैहिस्सलाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछते हैं कि या रसूलल्लाह, अल्लाह ताला ने जो चीज़ें बनाई हैं उसमें से सबसे पहली चीज़ कौन सी बनाई? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने सबसे पहले नूर मोहम्मदी बनाया, उसको तख्लीक फरमाया, उसको नूर मोहम्मदी को चार हिस्सों में तकसीम किया, एक से अर्श बनाया गया, दूसरे से लोहो कलम, तीसरे से आपका अल्लाह करे लोहे महफूज, और चौथे से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो चौथा हिस्सा है वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरा अनवर को दिया गया। तो कहने का मकसद है कि सबसे पहले जो चीज़ बनी वो कौन? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नूर। और अल्लाह ताला ने दीगर अकवाम के लिए कमोबेश 1,24,000 पैगम्बर भेजे, और आखिरी पैगंबर कौन थे? हमारे प्यारे नबी हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह ताला फरमाता है कुरान में, रफ़ा ना अल्लाह का जिक्र, ए हबीब हमने आपका जिक्र बुलंद कर दिया। जिसका जिक्र अल्लाह ताला बुलंद कर दे तो उसे कौन क्या कह सकता है? कहने वाले कहते हैं कि आप रबीउल अव्वल के अंदर ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इतना जिक्र क्यों करते हैं?
आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र तो हर वक्त होना चाहिए, हर लम्हे होना चाहिए, बल्कि हम 12 महीने करते हैं और ना सिर्फ रबी अव्वल के अंदर जश्न विलादत मनाते हैं बल्कि रबी अव्वल के बाद भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिलाद मनाते रहते हैं। और क्यों ना मनाएं कि 12 महीने उनके और उन्हीं के सदक़े में हमें यह ज़िंदगी मिली। यहाँ पर अल्लाह ताला ने हमें इस दुनिया में भेजा एक टेस्ट के लिए, और ये रबी अव्वल पैगाम भी देता है कि हमने अपनी औलादों को आज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके पर चलना है। अल्लाह ताला कुरान में खुद फरमाता है अपने आप को और अपने अहले अयाल को जहन्नम की उस आग से बचाएं जिसका ईंधन इंसान और पत्थर है। तो कहने के बाद मौजू एक और था मगर अपने में यहीं पर मुख्तसर करते हुए यहाँ पर सिर्फ आप सबको एक दफ़ा फिर जश्न विलादत की बहुत बहुत मुबारक देना चाहूँगा और मौजू के ऊपर आता हूँ जिस मौजू को शहजाद ने शुरू में टच किया कि एक MP का जो मर्डर हुआ ये बहुत अलार्मिंग है। क्यों? पहले तो हम देखते थे कि बच्चों के अंदर नाइफ क्राइम बहुत बढ़ते जा रहे थे, मगर अब एक MP का कत्ल होना, मगर इससे पहले मैं एक और यहाँ पर इसी मुल्क के अंदर एक और कत्ल हुआ, सियासी कत्ल, जिसको पहला कत्ल हुआ था MQM के डॉक्टर इमरान फारूक का, अगर उसको अगर टेस्ट केस बना दिया जाता और जो इंसान और जो लोग इस पर मुलव्वस थे उनको अगर उसकी पनिशमेंट दे दी जाती तो ये चीज़ ना होती। हम तो थर्ड वर्ल्ड कंट्री के अंदर तो देखते हैं जैसे पाकिस्तान में बेनज़ीर का मर्डर हुआ, इसी तरह से इंडिया में राजीव गांधी और इंदिरा गांधी का, इसी तरह से अमेरिका जॉन एफ कैनेडी का और दूसरे ममालिक में हुआ, मगर यहाँ में होना जो उसके अंदर यहाँ पे लोग आते थे दुनिया में कि यहाँ सेफेस्ट कंट्री थी, मगर ये जो अलार्मिंग है, मगर शहजाद ये बिल्कुल ये भी जिस बात आपने बात की कि ये इस चीज़ को हमें अभी देखना पड़ेगा और जो हुकूमत देखना चाह रही है कि हर कॉन्स्टिट्यूएंसी के अंदर पुलिस की कुछ ना कुछ ऐसी कंडक्ट किया जाए कि लोगों की ज़िंदगी महफूज हो सके, उन स्पेशली उन लोगों की जो अपने पब्लिक फिगर हैं जिसके अंदर काउंसलर्स हैं, आपके MPs हैं, इसी तरह से मेयर्स हैं, तो उनकी सिक्योरिटी करना अब लग रहा है कि अब करना पड़ेगा, गवर्नमेंट को स्टेप लेना पड़ेगा। तो आपने जो बात की उसके अंदर तो यही है कि जो अगर वो दो केसों को जैसे आप बता रहे हैं कि ये दहशतगर्दी की बुनियाद पर हुआ है तो इस चीज़ को पर अभी देखना पड़ेगा कि हम गवर्नमेंट क्या स्टेप लेती है और क्या पैरामीटर्स के उसको सेट करते हैं कि ये अगर फर्दर ना हो सके। मिस्टर साहब, जिस तरह हमारे मैसेज भी अभी यकीन करें कितने मैसेज आ रहे हैं, फोन लाइंस भी काफ़ी ब्लॉक्स हैं, अभी मुझे प्रोड्यूसर साहब कह रहे हैं कि हमारी यहाँ स्टूडियो के अंदर गालबन 10 लाइंस हैं और 10 नहीं 10 फ्लैश कर रही है। अब मैं अगर फ़ोन पे जाऊँगा तो थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा क्योंकि सवाल मेरे पास बहुत हैं, और इसलिए मैं आप तमाम दोस्तों को जो फ़ोन कर रहे हैं मैं आपसे ज़रूर बात करूँगा, लेकिन पहले मुझे कम से कम 2-4 सवाल मिर्ज़ा साहब से मैं ये पूछना चाहता हूँ। First of all, let me make this absolutely clear. We condemn any terrorist activity that goes on anywhere in the UK or across the world. You know, strongly condemns that, right? We strongly condemn that, and it's our duty to protect our citizens wherever they are in the UK and across the globe. So, उसमें तो कोई बात है ही नहीं ना डिफेंस की। अब बात ये है कि हम इस डेमोक्रेटिक मुल्क के अंदर रहते हैं, यहाँ पे everybody has a right to vote who they want. And when they want, basically elections आते हैं हर 2 साल। हमारे पास एक लाइन है, अभी मुझे कह रहे हैं कि बार बार लाइनें ब्लॉक हो रही हैं, तो मिर्ज़ा साहब एक को ले लेते हैं तो फिर मैं आपसे यहाँ से शुरू करता हूँ। हेलो, वेलकम टू योर ब्रिटेन सर। हाँ जी हेलो जी। जी जी, क्या हाल है पाजी? ठीक हो? हाँ जी, सलाम वालेकुम सर जी। जी वालेकुम सलाम सर, वालेकुम सलाम। अच्छा भाई, मेरा नाम अशफाक अहमद साहबा जी, हडर्सफील्ड से सर। जी जी अशफाक भाई जी, आपको पूरी दुनिया सुन रही है जी। हाँ जी, मेहरबानी जी, दुनिया दी भाजी, मेहरबानी। बोलो बोलो सर। अच्छा भाजी, मैं ये पूछना सी क्या भी आज जरा कतल MP साहब दा होया, ये थोड़ी तफसील दसो भी किने कीता ते की वजह सी करण दी, आपा गल्ला हो तो भी करी जाने सन, ये दसो भी कीता किने आ? जिस तरह मैंने पहले भी कहा कि यहाँ पे अब जो पुलिस की इंफॉर्मेशन है, क्योंकि हमारे पास तो कोई इंफॉर्मेशन उसकी है नहीं है, अभी तो क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स है भाईजान, और क्रिमिनल प्रोसीडिंग के हवाले से हम बात नहीं कर सकते हैं, वो तो पुलिस का मैटर होता है और क्राइम का मैटर है और कोर्ट्स का मसला है। तो फिर भी अभी तक जिस आदमी ने ये हरकत की है वो तो अभी गिल्टी नहीं हुआ है, और जिस तरह आपको पता है यहाँ का मुल्क कानून के हवाले से, क्योंकि थोड़ा मुझे मेरा भी
इस फील्ड से तल्लक है। तो इसके हवाले से मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि जब हमारे पास एक और लाइन है, एक मैं लेता हूँ एक सेकंड के बाद। अच्छा, मैं ये कह रहा हूँ कि जिस तरह कह रहा था, जब तक यू आर नॉट कन्विक्टेड यू आर नॉट गिल्टी, ठीक है, ये तो सिंपल लॉ, लैंड ऑफ द लॉ का मसला है। अब उन्होंने एक आदमी को अरेस्ट किया और वो कह रहे हैं कि उस बुनियाद पर उसको अरेस्ट किया कि ये टेररिस्ट था या इसने ये टेररिस्ट की एक्टिविटी जो है इसने ये की है इन टर्म्स ऑफ उस आदमी को इन्होंने जो कत्ल किया है। अब हम इस पोजीशन में नहीं है भाईजान कि हम आपको बताएं कि वाकई ये बात हुई या नहीं हुई। ये तो आपको वेट करना पड़ेगा 2 महीने 4 महीने 6 महीने हफ्ता दिन। जब कोर्ट उसको कन्विक्ट करेगी, पुलिस तो अपना केस पेश करती है पुलिस सीपीएस को। अब सीपीएस की प्रोसीजर ये होता है, जिसको हम क्राउन प्रोसिक्यूशन कहते हैं, उनका ये होता है सीपीएस का कि आया जो पुलिस ने हमें डिटेल्स बताई, हम इसको कन्विक्ट करें, हम इसको आगे लेके जाएं या ना लेके जाएं। अगर तो सीपीएस उसको चार्ज करके आगे लेके जाती है तो फिर जज का फैसला होता है, जूरी का फैसला होता है, ये मेरा आपका या मिर्जा साहब का फैसला नहीं होता है। उसके बाद उसको गिल्टी किया जाता है या उसको फ्री किया जाता है। तो अब आप पूछ रहे थे उसको क्यों मारा गया। भाईजान, काश मैं उस वक्त वहाँ पे रिपोर्टिंग करता होता तो मैं आपको बता देता कि उसको क्यों मारा गया, या अगर कोई रब्ता मुझसे होता या मुझे कोई इन्फॉर्मेशन होती तो मैं आपको जरूर पूछा। हमें नहीं पता कि उसको मारा क्यों गया। हमारा सवाल आज का ये है कि जे ये हरकत की गई है, भी हम जितने भी हैं यहाँ पे बहन भाई, हम उसको स्ट्रांगली कंडेम करते हैं कि कोई भी एक्टिविटी, चाहे वो टेररिज्म के हवाले से हो, चाहे कोई भी हो, नॉन टेररिज्म वाले को हो, किसी इंसान की ज़िंदगी लेना ये कोई मज़हब इजाज़त नहीं देता, ये कोई आदमी इजाज़त नहीं देता, कोई इंस्टीट्यूशन, कोई आदमी इजाज़त नहीं देता कि आप भाई किसी की जान लें। तो उसके हवाले से अब पुलिस ने ये कहा, अब प्रीति पटेल जो हमारी गवर्नमेंट मिनिस्टर है उसने ये कहा और लोगों ने ये कहा और बाकी इंस्टीट्यूशन और पुलिस फोर्स ने जो डिस्कशंस उनकी जा रही है आपस में वो कर रहे हैं, वो कह रहे हैं कि भाई अब पुलिस पेट्रोल प्रोवाइड की जाए एमपीस को। ये आपको थोड़ा सा मैं बता देता हूँ। कहने का मतलब ये है उनका कि जब एमपीज अपनी कंस्टिट्यूंसी के अंदर मीटिंग्स करते हैं या कहीं बाहर जाते हैं या लोग उनको आते हैं कि भाई हमें आप सपोर्ट करो या हेल्प करो या को ख़त दो, तो वहाँ पे एक पुलिस ऑफिसर वहाँ पे प्रेजेंट होना चाहिए। ये उन्होंने रेकमेंडेशंस दिए हैं कि आया। अब मुझे ये आपसे, मैं आपसे भी पूछना चाहता हूँ, आप भी हमारे व्यूअर्स हैं, आप इस प्रोग्राम का हिस्सा हैं, कि आया एक एमपी को, जितने भी हमारे एमपीज है गवर्नमेंट, 650 MPs है हमारे यूके के अंदर, अप्रॉक्सीमेटली 650 MPs है या 649 है, अभी मेरे पास फिगर तो नहीं है, लेकिन 650 जो हमारे MPs हैं, क्या आया एक एक को हमने पुलिस ऑफिसर देना है? ये बहुत बड़ा सवाल है कि वो घर से जाएंगे तो पुलिस उसके साथ, वो मीटिंग्स में जाएंगे तो पुलिस उसके साथ, वो अगर किसी के फंक्शन में जाएंगे तो पुलिस इसके साथ। ये को पुलिस स्टेट तो है ही नहीं हमारा, हमारे मुल्क जो है इस नॉट अ पुलिस स्टेट, ठीक है। तो इसके हवाले से आज हमने ये मौजू में समझा था कि बहुत ज़रूरी था कि आपके सामने ये पेश करूँ। तो अभी भाईजान आप समझ गए होंगे कि हमारी पोजीशन इस पर्टिकुलर केस के हवाले से, कि हम इसके बारे में बात नहीं कर रहे, हम इसको सामने आपको इसलिए लेके आ रहे हैं कि आया ये करंटली ये सिचुएशन अभी हुआ है। तो इससे पहले भी जिस तरह मिर्जा साहब ने कहा कि हमारे मुल्कों में देखें आप कि क्या पाकिस्तान में ये नहीं हुआ, बेनज़ीर जब गई थी उसकी क्या हालत इन्होंने की थी, और उनको उस बेचारी खातून को लोगों ने मना भी किया था, अथॉरिटीज भी ने कहा कि भाई आप पाकिस्तान के अंदर ना जाएं, आपको मारा वो आपके लिए वो इंतज़ार कर रहे हैं। लेकिन वो बहादुर एक औरत जिस बाप की बेटी थी उसने कहा कि मैं जाऊंगी, मैं देखूंगी मेरे साथ क्या होता है, और आप उसने देख लिया और पूरी दुनिया ने देख लिया कि उसके साथ क्या हशर हुआ। इसी तरह इंडिया के अंदर, अमेरिका के अंदर और भी मुल्क हैं, मैं अभी किस किस का नाम लूँ, कि लोग वहाँ पर जो सियासतदान होते हैं, पोलिटिकल फिगर्स होते हैं, जाते हैं, कोई तो बच जाते हैं और कई जो अपनी जान वहाँ वो दे देते हैं, जिस तरह बेनज़ीर ने दी है और इंडिया में रजीव, और इस तरह गांधी फैमिली ने, और इस तरह बहुत से केस हैं। अब मैं एक एक केस की बात करूं तो मेरे पास इतना टाइम नहीं होता है कि मैं उस पर आपको इन्फॉर्मेशन दूं। जनरली मैं आपको, आपके लिए भी सवाल छोड़ता हूं, आप लोगों के लिए भी, मैं आपसे भी पूछ रहा हूं कि आया इस मुल्क के अंदर एमपीज को पुलिस पेट्रोल देना चाहिए या नहीं देना चाहिए। जी मिर्जा साहब, बहुत बातें होगी थी हमारे साथ, ऑल बी कॉल्स हैं, ठीक है, ले लें। हेलो, वेलकम टू योर ब्रिटन। हेलो हेलो कंच टीवी,
आई थिंक वी हैव लॉस्ट दैट कॉलर। चलो कोई बात नहीं, अभी और भी कॉल्स आ रहे हैं, ये मैसेज भी आ रहे हैं मुर्जा साहब, मुझे खुद समझ नहीं आ रही मैं किस तरफ। हेलो हेलो कांची टीवी। हेलो, ये बड़ा अच्छा टॉपिक आपने रखा है, ये जो रिसेंटली मर्डर हुआ है कैंपी का। जी जी। हेलो जी जी, मैं आपकी बात सुन रहा हूँ। जी भाईजान बोले आप। ये 4-5 साल पहले भी एक इस तरह मेंबर ऑफ पार्लियामेंट का एक लेडी थी, वो उसका भी हुआ था। तो ये जो जिसको पकड़ा है वो मुस्लिम भाई नेम, तो इस तरह ये सारे ये कम्युनिटी को बदनाम। नहीं नहीं भाईजान, मैं इस बात हेलो मैं इस बात पे बात नहीं करना चाहता हूँ, कम्युनिटी की बदनाम या नहीं, एट द एंड ऑफ द डे मैं क्राइम की बात नहीं कर रहा, जिसको पकड़ा या नहीं पकड़ा। मैंने आपसे सवाल ये पूछना है, मैंने आपसे सवाल, मैंने थैंक यू वेरी मच फॉर योर कॉल, थैंक यू सर। अच्छा सवाल मैंने आपसे, थैंक यू फॉर योर कॉल, सवाल मैंने आपके सामने जो रखा वो ये है कि आया मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स को जो रिकमेंडेशंस हुई है, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स को पुलिस पेट्रोल देना चाहिए या ये नहीं देना चाहिए, ये हम बात नहीं कर रहे कि कत्ल किसने किया है, क्यों किया है, किस वजह से किए। आई एम नॉट इंटरेस्टेड इन दैट और नीदर माय गेस्ट इज इंटरेस्टेड इन दैट। ये आप अपनी इंडिपेंडेंट रिसर्च करें या ना करें, ये आपकी अपनी मर्जी है। सवाल जो आपके सामने मैंने रखा हुआ है वो आज ये है कि पुलिस प्रोटेक्शन देनी चाहिए और या नहीं देनी चाहिए। अगर देनी चाहिए तो 650 MP हमारा एक एक को देनी चाहिए, और किस लेवल तक देनी चाहिए और किस हद तक देनी चाहिए। अभी अगर MP का है मिर्जा साहब, मैं आपसे अभी काफ़ी लाइन्स बिजी है, मुझे कुछ समझ नहीं आ रही, मैसेज भी आ रहे हैं, फोन लाइन्स भी आ रही हैं, तो सॉरी मैं अभी थोड़ा सा बिजी हो गया था। मैं जी, वो आप जैसे बात की कि अव्वल तो ये इसको जो भी वाकया हुआ इसको हम कंडेम करते हैं। जी जी। और हाँ तो ये इसको मैं दोबारा फिर उस केस के ऊपर लेकर जाऊंगा, डॉक्टर इमरान फारूक के केस के ऊपर, जो MQM का जो यहाँ पे लीडर थे उनको मर्डर हुआ, उसका अभी तक आउटकम क्यों नहीं आया। अगर वो उसको टेस्ट केस बना दिया जाता तो ये वाकया नहीं होता। और अगर जैसे आपने कहा कि इसको अगर ये सब MPs को और कौंसिल भी डिमांड कर सकते हैं, फिर से लॉर्ड मेयर भी कह सकते हैं हमें भी जीत गए, तो ये तो पूरा जो UK है वो पुलिस स्टेट बन जाएगा। जो पुलिस स्टेट बन जाएगा, एक तो उसका उसका रिफ्लेक्शन आम लोगों पे क्या पड़ेगा, वो बड़ा आप भयानक हो। जैसे आप अपने हमारे ममालिक में देख लें, कल वो यहाँ पे वो चीज़ तो नहीं आ रही। फिर उसके बाद आप ये देखें उसका टैक्स का खर्चा, टैक्स पेयर कौन है, आम लोग, उसका बर्डन किसके ऊपर पड़ेगा, तो ये सारी चीज़ें। तो इसको मैं कहता हूँ, इस केस को भी और इससे पहले जो केस हुआ है, उन दोनों केसों को ट्रायल किया जाए और सही मानों में उसको जो भी इसमें मुलविस है जी जी, उन्हें सियासी वाबस्तियों से हट कर उन्हें सजा देनी चाहिए। और जब ये देंगे तो ये टेस्ट केस बन जाएगा इंशाल्लाह अज़ीज़। तो कहने का मतलब है कि हमें इस मुल्क के जो अमन है, यहाँ के जो लोगों को पसंद था दुनिया में, कि यहाँ पर एक इस बिल्कुल यानी कि आप ओपनली काउंसलर से भी मिल रहे हैं, मेयर से मिल रहे हैं, लॉर्ड मेयर से भी मिल रहे हैं, MP से भी मिल रहे हैं, यानी बिल्कुल आम इंट्रैक्शन होती है। तो अगर ये चीज़ें हो जाएंगी तो एक डिवीज़न आ जाएगी लोगों के अंदर भी, और इसी तरह से ना सिर्फ लोग मिल नहीं पाएंगे बल्कि ये चीज़ें आने वाले दिनों में मज़ीद जो है बहुत ही अलार्मिंग सिचुएशन बन सकती है। तो कहने का मकसद है कि इस चीज़ को देखना चाहिए कि ये इसमें जो भी पीछे मुलविस है उससे करार वाकई सजा देनी चाहिए। मेरे पास अब बहुत से मैसेज आ गए, मिर्जा साहब सिद्रा की तरफ से, हसन हुसैन की तरफ से, रजा की तरफ से, नीलम की तरफ से, हसनैन की तरफ से, ये तो चंद मैसेज में जो आपके सामने मुझे आए अभी मैंने अगर शुरू कर दिए। शकील भाई की तरफ से मैसेज अभी आया है, और उसके अलावा मेरी तरफ से ये किसका है, लुरेब, अच्छा इसका भी आया, बल्कि मेरे पास 5-6 मैसेज आ गए कि भाई ये हमें बताएं कि जिस तरह आपने पहले कहा कि जहां तक इस मुल्क का तल्लक है, वी लिव इन अ डेमोक्रेटिक स्टेट, वी डोंट लिव इन अ पुलिस स्टेट, ये पुलिस स्टेट नहीं है। कि अब डेमोक्रेटिकली जिस तरह आपने कहा है कि भाई अगर ये काम हुआ, आज हमने MPs को दिए, कल हमने काउंसिल को देने, परसों हमने नॉर्मल आदमी को देना शुरू कर दिया कि नहीं जी ये तो एक कम्युनिटी का VIP है, ये है वो, तो ये तो टैक्स पेयर पे जो लाखों हज़ारों करोड़, ये कोई एक मसला नहीं है। बिल्कुल, तो ये तो मुश्किल हो जाएगा। जो आपकी ओपिनियन है, अब मैं आपके ओपिनियन से ये पूछना चाहता हूँ, तो आया आप क्या समझते हैं कि बेस्ट तरीका इसका क्या है, इस मसले का क्या हाल है, क्योंकि कंस्टिट्यूएंसी भी खुली हुई है। अगर एक सेकंड मिर्जा साहब, अगर MPs अपना टाइम कंस्टिट्यूएंसी को ना दें
तो उनके लिए भी चार साल के बाद प्रॉब्लम आ जाती है कि भाई आपने टाइम नहीं दिया, आपका दरवाज़ा बंद था, आप कहते हैं मोबाइल पर रिंग करें, आप कहते हैं ईमेल करें। अब आप ईमेल कर सकते हैं, मैं ईमेल कर सकता हूँ, लेकिन जो हमारी फैमिली के अंदर जो बुजुर्ग हैं जिसकी उम्र 60 साल 70, उनको बोले जी आप फ़ोन से ईमेल करें, वो बेचारे कहाँ से ईमेल करेंगे। तो उनको ख़त भी चाहिए, सपोर्ट भी चाहिए। तो इस मसले का क्या हाल है आप सर? हल शहजाद, फिर मैं वापस उसी केस पे वापस लेकर जाऊंगा, डॉक्टर इमरान फारूक के कत्ल केस। वो उसको सियासी बुनियादों पर अभी तक क्यों नहीं पब्लिक किया जा रहा? अगर वो केस ही अगर हल कर दिया जाता तो मैं कहता हूँ इस केस का भी रिजल्ट निकलना चाहिए था। आपने ये देखना है कि लोगों के मुफाद में क्या है, सिक्योरिटी, लोगों की जान माल की सिक्योरिटी स्टेट की होती है। जी जी। तो अगर ये केस हुआ और इसको सही मायनों में इसकी तफ्तीश होनी चाहिए और इसके ऊपर जो भी मुलव्वस है एक्स वाई जेड, ठीक है, उसको करारवा के सजा देनी चाहिए और इसको उस हालात पे नहीं लेके जाना चाहिए जैसे थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ के अंदर है, क्योंकि यहाँ पर फ्री विल से लोग रह रहे हैं, देखा इंट्रैक्शंस है लोगों के साथ, दूसरों के साथ, तो कौंसलर से मिल सकते हैं, इसी तरह से आपके यानी कि लॉर्ड मेयर से मिल सकते हैं, यानी कि ओपनली मिल सकते हैं। और बिल्कुल अब सवाल है, एक और सवाल है मुनीर भाई का, तो उन्होंने कहा कि भाईजान आप पाकिस्तान की या इंडिया की बात कर रहे हैं, वहाँ तो प्रोटोकॉल इतना होता है कि जितना कि एक मिनिस्टर होता है तो पीछे 25 गाड़ी उनकी होती है, हम ये अफोर्ड नहीं कर सकते। ये मुनीर भाई का अभी मैसेज मेरे पास आया, ब्रदर वी कैनॉट लेट दिस बिकम अ प्रोटोकॉल सिचुएशन, वी कैनॉट अफोर्ड इट हियर इन द यूके। अच्छा मुनीर भाई, बिल्कुल आपकी बात ठीक है कि पाकिस्तान के अंदर या इंडिया के अंदर या बांग्लादेश के अंदर या किसी थर्ड वर्ल्ड डेवलपिंग कंट्री के अंदर आपने देखा होगा कोई मिनिस्टर होगा, मिर्जा साहब बिल्कुल सही कह रहे हैं, और पीछे गाड़ी अगर एक मिनिस्टर के सायरन लगे होते हैं और 25-30-35-40 गाड़ी होते। अब अगर हमारा MP को यहाँ से जाए, किसी पार्टी का भी हो, तो 40 उसके साथ गाड़ियां पीछे लगी हुई, हमारा तो प्राइम मिनिस्टर यहाँ का बारिश जॉनसन जो अभी सिटिंग प्राइम मिनिस्टर है, इससे पहले भी वो बेचारे की एक गाड़ी होती है, कई दफा साइकिल पे आते हैं, साइकिल पे होते हैं, क्योंकि इसीलिए इसको ग्रेट ब्रिटेन हम लोग कहते हैं या पूरी दुनिया इसको तस्लीम करती है, क्योंकि इनके एक रूल्स हैं, एक प्रिंसिपल्स हैं, एक स्ट्रक्चर है। हमारा तो अगर मिनिस्टर तो दूर की बात है ना, वो तो अगर दरवाजे पे भी खड़ा हो जाए, मिनिस्टर के दरवाजे पर भी खड़ा हो जाए ना, तो कहता भाई जी कि आप थोड़ी सी होश में बात करें, यही कहते हैं ना भाई इसमें गोबर। तो वो इतनी प्रोटोकॉल उसको चाहिए, मिनिस्टर को तो बाद की बात है। इस मुल्क की ये खूबी हमने देखी है कि यहाँ पे सबको इक्वली ट्रीट करते हैं, चाहे आज का कोई रंग हो, कोई मजहब हो, यू विल बी ट्रीटेड फेयरली एंड इक्वली। अगर नहीं तो फिर आपके पास ऑप्शन होते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन होती है, जो उनकी अथॉरिटीज होते हैं, वो आपको वो कंप्लेंट प्रोसीजर्स होते हैं, जो भी एक सिस्टम होता है, एक सिस्टमेटिकली यू कैन come to some conclusion and resolve your issues. आप मुनीर भाई कह रहे हैं कि हम 40 गाड़ियां कहां से लेके आएंगे? 40 गाड़ी एक MP के लिए और 650 MPs हैं, divided by times, इतना divided times times को 400 करें तो कितनी बनती है? आप तो बिजनेसमैन हैं। अच्छा, वो वहां पे चला जाएगा तो उसका पहले हमारा कौंसल टैक्स और ये दीगर अखराजात इतने हैं, तो वो किसके ऊपर पड़ेंगे बर्डन? टैक्स पेयर के ऊपर पड़ेंगे। तो यानी कि आप पहले ही इकोनॉमी यहाँ की जो चल रही है कोरोना के बाद, वो तो बिजनेस आपके सामने है, और यानी कि वो सिचुएशन आज एक प्रोटोकॉल वाली, तो फिर प्रोटोकॉल ही होगा तो काम तो होगा नहीं। बिल्कुल। तो यानी कि आप उस सिचुएशन में लेके जा रहे हैं, हम तो डूबे हैं सनम, तो उनको भी ले डूबेंगे। तो कहने का मकसद है कि ये जिस केस को सीरियस लेना चाहिए और सख्त से सख्त इसकी पनिशमेंट देनी चाहिए, पनिशमेंट देनी चाहिए, ताकि स्टैच्यू में चला जाए, स्टैच्यू बन जाए। बिल्कुल ऐसे ही, बिल्कुल सही कह रहे हैं, बिल्कुल सही कह रहे हैं। शहजाद भाई के कहने का मकसद है कि ये जो जान एक हुई है, एक जान ने इस्लाम तो कहता है कि जिसने एक जो इंसान की जान बचाई, और इसकी जिंदगी में आपको बताता हूं चाहूं मिर्जा साहब, मेरे सारे कॉलर हैं लेकिन मैं कॉल लूंगा थोड़ी देर के बाद, और एक और मैसेज अभी 3-4 मैसेज आ गए, मैं ये भी चेक कर लेता हूं। हमें तो कहने का मकसद अब्दुल भाई ने अभी किया है, और एक अभी आ गया आपसे बात करते हुए, और गफ्फार भाई ने, अब्दुल भाई और गफ्फार तो भाई आपके ने, लग रहा है कि मैसेजेस ही आप माशाल्लाह पढ़ते रहेंगे। तो सबका जो लुबे लुबाब यही है शहजाद भाई, कि लोग चाहते हैं कि इस केस के अंदर लोगों की, यानी कि इसको एक प्राइम एग्जांपल बनाई जाए, ताकि ये लोगों की ना सिर्फ MP की जान माल की हिफाजत हो सके, बल्कि एक हर आम शख्स की जान माल की हिफाजत हुकूमत वक्त की जिम्मेदारी है। अब्दुल भाई ने कहा कि वी नीड टू ब्रिंग इन कैपिटल पनिशमेंट,
अभी आपको मैं बताता हूँ कैपिटल पनिशमेंट की, तो वो बात कर रहे हैं कि जिंदगी के बदले मौत के बदले मौत के बदले। तो शहजाद भाई, इस मुल्क में हम वो चीज़ तो कर नहीं सकते ना, ये मुल्क जो है एक जमहूरी मुल्क है, तो उसके अंदर हम वो आप जो जो अब्दुल भाई कह रहे हैं, हमारे अब्दुल भाई और गफार के, ये गफार भाई आपका भी मैं मैसेज पढ़ता हूँ सेकंड के बाद, अब्दुल भाई कह रहे हैं कि टिल वी डू नॉट ब्रिंग इन कैपिटल पनिशमेंट, ये उनका व्यू है, एवरीबॉडी एवरीबॉडी हैज अ राइट है, मगर हम जिस मुल्क में रहते हैं उसके अंदर कैपिटल पनिशमेंट आप दे नहीं सकते, यू नो वेरी वेल, वी शुड चेंज द लॉ, बेसिकली उनका कहने का मतलब है कि वी चेंज द सिस्टम, वी शुड चेंज द स्टैट्यू, वी शुड चेंज द लॉ, कि वहां पे कैपिटल पनिशमेंट हो। और चलो मैं आपको एक मिसाल देता हूँ, अभी आप दुबई भी जाते हैं जी, आपके सामने अगर जुमे का दिन हो या ईद का हो या कोई भी हो, क्योंकि वो इस्लामिक मुल्क है, ठीक है, और वहां का सोना हजारों करोड़ों लाखों में आपके सामने पड़ा हुआ है, किसी की जरूरत नहीं है, जरूरत इसलिए नहीं है शहजाद भाई, वहां का वहां का कानून है कि अगर एक बंदे का हाथ काट देंगे, बिल्कुल, तो हाथ काट देते हैं तो उनको पता है कि चोरी करने की क्या सजा है। तो यहाँ पर जैसे हम पिछले टॉपिक्स के अंदर भी आपने बात की है नाइफ क्राइम के ऊपर, उसका क्या हो जाता है, रिजल्ट क्या है, वो कुछ अर्सा रह के वापस आ जाते हैं, ड्रग्स रिलेटेड जो लोग हैं वो कुछ अर्सा जेल में रह के वापस, उनके मतलब अंदर जाके भी उन्होंने लक्जरी लाइफ गुजारनी है, वो खा के वापस आ जाना है। तो यहाँ पे वो चीज़ आप जो बिल्कुल जिस तरफ अब्दुल भाई इशारा कर रहे हैं वो कह तो ठीक रहे हैं, मगर लॉ चेंज करना आसान काम नहीं है इस मुल्क के अंदर। मगर जो कहने का मकसद है कि ये जो मर्डर हुआ है इसको कंडेम कर रहे हैं हम और सभी कर रहे हैं यकीनन, मगर इसके अंदर जो अवामिल हैं, जो भी इसके पीछे लोग मुलविस हैं, ये जो भी मुलविस है उसको करार वाकई सजा मिलनी चाहिए। तो मैं दोबारा इस चीज़ के ऊपर दोबारा मैं एक मैसेज आपसे पढ़ देता हूँ, उन्होंने ये कहा है गफार भाई, मैं आपका मैसेज मीन्स लाइफ, वो कहते हैं लाइफ मीन्स लाइफ, अगर इस तरह भी हम इस मुल्क को जो इनका लेजिस्लेटिव सिस्टम है, अगर इसको अगर एक आदमी ने कोई भी किसी की जान ली या कोई ऐसा काम किया, मर्डर किया, कुछ भी किया, वे समबडी हैज लॉस्ट देयर लाइफ, उसके बदले इनको पेरोल नहीं देनी चाहिए। ये नहीं कि 30 ईयर की सज़ा है तो जो 30 से आप ऐसे करें कि 15 पे आ जाएं, 15 से आप ऐसे करें कि गुड बिहेवियर में आ जाएं, गुड बिहेवियर से काट कर आप 5 में आ जाएं, 5 के बाद आप उसको दिन रात में डालेंगे तो आपका 2.5 साल बनता है। दैट इज़ समथिंग हाँ, उसमें हाँ ये चीज़ हो सकती है कि जो चीज़ जिस तरफ आप इशारा कर रहे हैं, मैंने नहीं किया, ये गफार भाई ने इशारा किया, नहीं गफार भाई की तरफ मैं जा रहा हूँ, उनका मैसेज यही था कि वो लाइफ मीन्स लाइफ, जी जी, तो यानी कि जिसके एक बंदे की आपने जान ले ली है उसका तो पूरा खानदान ही लुट गया ना, जो एक अगर कमाने वाला था तो ये उसका उसका हेड था उस फैमिली का, तो उसकी तो पूरी जो फैमिली जो उसके ऊपर रिलायन कर रही थी वो तो उसके लिए तो बड़ी अलार्मिंग सिचुएशन है कि वो पूरी उनका घर डिस्टर्ब हो गया, उनका ख़ानदान डिस्टर्ब हो गया। तो वो उसको उस हिसाब से यही है, या तो इस तरह के मामला हों कि उसके माली मामला की भी वो करें जिसने किया, यानी कुछ ना कुछ लॉ के अंदर चेंज करनी चाहिए कि जो लोगों के लिए एग्ज़ाम्पल बन सके। बिल्कुल, आप मैं आपको एक बात बताता हूँ कि इस जो एमपी ने जिसने अपनी ज़िंदगी इसकी ले इस जो इसके हादसा हुआ इस बेचारे के साथ, डेविड एमिस, ये एक 69 ये इसका एमपी था, 70 साल इसकी उम्र थी। अब मुझे आप एक सेकंड के लिए बताएं कि 70 साल जिसने मेहनत की है, अब इसकी पर्टिकुलर में इसकी बात इसलिए कर रहा हूँ कि ये केस के सामने हमारे सामने वरना तो और भी मिसालें मैं दे सकता हूँ, लेकिन 70 साल के बाद उसके सपने, उसके बच्चों के सपने, उसके फैमिली के सपने, भाई हम हमारे वालिद ने या हमारे अंकल ने या हमारे ग्रैंडफादर ने, जाहिर है उसकी जितनी भी फैमिली, आज मैंने देखा न्यूज़ पर कि वो रो रहे बेचारे। अब क्या उनकी ख्वाहिशें नहीं थी कि ये जब एमपी के अपनी कंप्लीट करेगा या रिटायरमेंट में आएगा तो जो इतनी ज़िंदगी की इसकी मेहनत है ये इंजॉय करेगा बच्चों के साथ, ग्रैंड चिल्ड्रन, आज उसके जितने भी सपने थे ख़त्म हो गए। असल मुझे इस बात का इतना दुख है ना, इतना दुख लगा कि एक आदमी कोई भी हो, ये तो इसके मिसाल इसलिए दे रहे हैं कि ये सामने वरना कोई भी आदमी हो, जिस तरह हमारे नौजवान, मैंने कितनी बार कहा है कि इस तरह गाड़ियाँ चलाते हैं जिस तरह कोई जानवर होते हैं, ये इंसान में तो इंसान का नाम सिर्फ इनके टैग लगा हुआ है, ये तो इंसान है ही नहीं, ये तो जानवर की तरह मैंने देखा है। अक्सर मैं खुद भी देखता हूँ, मैं किसी की बात की तो चलो लूँ या ना लूँ एतमाद, लेकिन मैं खुद देखता हूँ कि हमारे जो यंगस्टर राइट अक्रॉस द बोर्ड इस तरह गाड़ियाँ चलाते हैं, और स्कूल्स के बच्चे होते हैं, फैमिलीज़ होती हैं,
इनको किसी आदमी की किसी चीज़ की इनकी परवाह नहीं होती है। ये तो मैं बार बार ये कहता हूँ कि यहाँ का जो लो है दैट इज़ वेरी वेरी सॉफ्ट। जब तक ये लोग ना सॉर्ट करें मिर्ज़ा साहब, ये मसले नहीं हल होंगे। नहीं, वो आप बिल्कुल सही कह रहे हैं कि और दूसरा हमारे जो आपने यंगस्टर्स की बात की शहजाद भाई, के बात ये है कि हमारे यंगस्टर शॉर्टकट देखते हैं, वो कहते हैं उसके पास लक्ष्य गाड़ी मेरे पास भी होनी चाहिए, वो भी पाउडर बेचकर। तो मैं सबकी बात नहीं कर रहा हूँ, मैं थोड़ा सा वाजिया करना चाहता हूँ, मुझे मेरा काम है ये वाजिया करना, नॉट टॉकिंग अबाउट एवरीबॉडी, अच्छे लोग भी हैं, लेकिन मेजॉरिटी सिस्टम ये है कि भाई जी 20 साल का, जिस तरह मैंने कितनी बार कहा, 20 साल का बच्चा या बच्ची उसके पास 60,000 की गाड़ी है और 10,000 की घड़ी है और 5,000 के बूट और कपड़े उसने पहने हुए, और माँ बाप को अच्छी तरह पता है। मुझे इस बात पे इतनी मतलब आई डोंट नो, जिस तरह वो कहते हैं ना आपके बॉडी के अंदर एक गूस पिंपल्स, ऑनेस्टली जब मैं ये बात करता हूँ लाइव टीवी पे पूरी दुनिया, और कितनी बार मुझे लोग कहते हैं भाई आप बड़ी सख्ती से ये करते हैं, भाई सख्ती से ना करें तो क्या करें? आप मुझे बताएं, इस मुल्क ने आपने आपको सबको दिया, आपके बच्चों को दिया, आपकी फैमिलीज को दिया, आपके ग्रैंड पेरेंट्स को, पेरेंट्स को दिया है, तो हम क्या इस मुल्क को यही रिटर्न दे रहे हैं? हम ये दे सकते हैं इनको कि हम सबसे बड़े क्रिमिनल हमारी कम्युनिटी है राइट अक्रॉस द बोर्ड, इंडियन, पाकिस्तानी, बांग्लादेशी, क्या हम इनको ये दे सकते हैं या बाकी जो हमारी बैन कम्युनिटी है? अरे यार, कम से कम थोड़ी सी तो हमें होश आनी चाहिए कि हम क्या कर रहे हैं। और माँ बाप के जाओ पास, उनको पता होता है मिर्ज़ा साहब, लेकिन कहते हैं क्या जी आप क्यों, आपका क्या तल्लक है, आपका क्या वास्ता है? बिल्कुल सही कह रहे हैं, उसमें आप बिल्कुल बजा फरमा रहे हैं। कहने का मकसद उसमें फिर दो तीन चीज़ें, एक तो जो वालदेन अपने औलाद की तरबियत नहीं करते उनके लिए भी ये चीज़ फिर कल आगे सिचुएशन क्रिएट हो जाती है, और दूसरी लॉ जिस तरह आप उसके अंदर कह रहे हैं, इसके अंदर भी लॉ बाइंडिंग का से एक सॉफ्ट लॉ ये भी है कि 16 साल तक 18 साल तक आप बच्चे को कुछ कह नहीं सकते, मार नहीं सकते, डांट नहीं सकते, और 16-18 साल के बाद तो वो फिर इंडिपेंडेंट हो जाता है, तो वो यहाँ पर भी लॉ का ही सॉफ्टनेस होना है। तो कहने का मतलब है कि वालदेन की तालीम और तरबियत, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो इंसान अपने बच्चे को जो कुछ देता है उससे सबसे बेहतरीन चीज़ अच्छी तालीम और तरबियत है, और तरबियत होगी तो अच्छा इंसान बनेगा, और जब अच्छा इंसान बनेगा एक अच्छा माशरा क्रिएट हो जाएगा। तो कहने का मकसद है कि हमें अपने बहसियत हम सबको अपने औलादों की तरबियत पे भी नज़र रखना चाहिए और उनको देखना चाहिए। जैसे शहजाद ने कहा कि 60,000 की 40,000 की गाड़ी है, तो उसको पेरेंट्स को पूछना चाहिए गाड़ी कहाँ से आई है। तो अगर आप बिल्कुल उसके ऊपर पर्दा डाल देंगे तो उससे कल जाके यही चीज़ें कर रही हैं, तो ये बहुत ही अलार्मिंग सिचुएशन है। ना सिर्फ ये बल्कि ओवरऑल हम पूरी सोसाइटी को बनाने के लिए हर शख्स को अपना किरदार अदा करना चाहिए, अपने बच्चों को, अपने इर्द गिर्द के माहौल को सही रखना चाहिए, और जहाँ पर भी आप देखें कि कोई चीज़ हो रही है तो उसकी निशानदेही भी करें और उसको रोकने की कोशिश भी करें। आप जो पुलिस का केस है पर्टिकुलर, में थोड़ा सी आपकी तवज्जो डालना इस पर लेके आना चाहता हूँ कि ये कह रहे हैं जी जिसको हमने पकड़ा वो टेररिस्ट है, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल जी। अब मैं ये कह रहा हूँ, अथॉरिटीज़ को भी कह रहा हूँ, जितनी भी हमारी गवर्नमेंट्स हैं, चाहे प्रीवियस है, ये है या आगे जो आने वाली हैं, ठीक है, अभी तो हालात तो ऐसे ही नज़र आ रहे हैं कि ये जो बनी हुई है यही पता नहीं कितने साल अब चलेगी, जब तक कोई बड़ी गलती ना ये करें। लेकिन अब जो गवर्नमेंट है कंजर्वेटिव की या जो प्राइम मिनिस्टर हमारे बोरिस जॉनसन है, अब ये इनकी भी ड्यूटी बनती है, और मैंने कितनी बार ये कह चुका हूँ कि जितनी भी हमारी मॉस्क, टेम्पल्स, गुरुद्वारे, सिनेगॉग्स, इन पे रेगुलर आप चेक करें कि यहाँ पे क्या कुछ हो रहा है। एवरी मस्क शुड बी, एवरी इंस्टीट्यूशन, रिलीजियस इंस्टीट्यूशन, उनको एक रजिस्ट्रेशन का सिस्टम होना चाहिए वहाँ पे अंदर क्या हो रहा है। इन्होंने पिछले 2-3 साल 5 साल आपने देखा था कि मैं नाम नहीं लेना चाहता हूँ, यहाँ पे बर्मिंघम के अंदर एक मस्जिद के अंदर इन्होंने जाके वहाँ पे जो कुछ इन्होंने इन्वेस्टिगेशन किया था आपके सामने ही था, पूरी दुनिया ने देखा था। लेकिन जहाँ तक टेररिस्ट का तल्लक है, ये गवर्नमेंट की भी ड्यूटी बनती है, लोकल काउंसिल की भी ड्यूटी बनती है कि भाई आप चेक करें जिन इमामों को आपने रखा हुआ है अंदर, जो तालीम बच्चों को दे रहे हैं, इनको भी आप चेक करें ये कहाँ से आए, इनके क्या क्वालिफिकेशन है, ये क्या कर रहे हैं। ये तो बेचारे आधे तो जिस तरह आपको पता विजिटर में आते हैं, आधे यहाँ आधे वहाँ, ना तो इनके पास कुछ है, कोई तो उधर से भी अपना काम हो रहा है, और मस्जिद में भी या गुरुद्वारे में भी या टेम्पल में भी ये एक्स्ट्रा कैश इन हैंड ले रहे हैं। तो ये मस्जिद वाले या गुरुद्वारे या टेम्पल वाले कहते हैं जी हमारा भी काम चल रहा है, मौलवी साहब कह रहे हैं या पंडित या मंदिर कह रहा है हमारा भी चल रहा है। तो भाई जो बच्चे होते हैं, नौजवान बच्चे,
उनके लिए तो ये बहुत बड़ा मसला पैदा हो जाता है कि उनको जो माइंड वॉश करने का एक सिस्टम है। और आपने देखा पिछले दिनों में जिस लड़की ने ये काम किया था वो अब भीख मांग रही है, वो जो केस आप दुनिया के सामने वो कैसा वो कह रही है कि मुझे एक बार यहाँ में, क्योंकि मैं बच्ची थी, उसने अभी उसका मैं इंटरव्यू मैंने बहुत सुने हैं लेकिन लेटली भी, उसने कहा मैं बच्ची थी, मुझे कोई पता नहीं कि मुझे इन्होंने किस तरह इस जाले में, इस केज में इन्होंने ब्लॉक कर लिया, मुझे जंजाल में फंसा लिया मुझे। तो ये बातें मैंने कितनी बार ये मौजू किए हैं लेकिन आगे भी करूँगा, लेकिन कहने का मतलब है कि हमारी गवर्नमेंट को, हमारी इंस्टीट्यूशन को, हमारी कम्यूनिटी की भी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि भाई जिस मतलब में बच्चों को भेजते हैं असों आने जी जान छुट गई है, बच्चा चला गया 2.5 घंटे आराम के नाल बैठांगे 2 घंटे तो चलो जी बाद असें देखना। अरे यार अगर ये आपका एटीट्यूड होगा, ये आपकी अगर सोच है, रिस्पॉन्सिबिलिटी अगर आपने इतनी है कि खाली बच्चे पैदा करने की आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, तो फिर मैं कहूँगा अल्लाह आपका वारिस है, गुरु आपका वारिस है, जो जिस मज़हब को आप मानते हैं वही फिर आपका वारिस है। अगर आपने इस मैंटेलिटी के साथ काम करना जी बस बच्चे हमने पैदा करने हैं, बाकी देखा जाएगा क्या होगा क्या नहीं होगा, तो फिर हम किस इंस्टीट्यूशन को कहें, किस गवर्नमेंट को कहें, किन लोगों से हम ये बातें कर रहे हैं। तो ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि बच्चों को आप जहाँ भेजते हैं, जिस इंस्टीट्यूशन में रिलीजन, वहाँ से आप 100% आप पता लगाएं कि यहाँ के इमाम, यहाँ के पंडित मंदिर जो भी है, इनकी क्वालिफिकेशन क्या है, ये कहाँ से आए, इनका रेजिडेंस कहाँ से है, क्या इनके अपने बच्चे भी हैं, क्या इनकी अपनी फैमिलीज भी हैं। वो तो बेचारे उनको छोटी सी एक रूम दी हुई है, उन्होंने एक कोने में, इंस्टीट्यूशन के कोने में, भाई आप यहाँ पे आराम करें, ये आप जितने भी आपकी वीकली तनख्वाह आप ये भी लें और वहाँ से जाके आप साइन ऑन भी करें। ये तो सिस्टम बना हुआ है हमारा, हमारी एशियन कम्युनिटी का। मैं राइट अक्रॉस द बोर्ड कह रहा हूँ आपको, मैं एक कम्युनिटी को नहीं कह रहा हूँ, एक मज़हब को नहीं कह रहा हूँ, राइट अक्रॉस द बोर्ड हमारा ये सिस्टम बना हुआ है। तो फिर हम कहते हैं जी हमें ये हो गया, हमें वो हो गया, कैसे हुआ जी हमें नहीं पता जी क्या हो गया जी, ये तो हमारा एक सिस्टम बना हुआ है मिर्जा साहब। तो इसके हवाले से जो कुछ आप क्या समझते हैं कि आइंदा इन चीज़ों को पर्टिकुलर जे बच्चे जो जिनका माइंड वॉश किया जाता है इनको हम कैसे बचा सकते हैं, क्योंकि यही बच्चा, ये भी किसी का बच्चा था ना जिसने ये हरकत की है, या जिसको ये अस्यूम कर रहे हैं, एलिगेशन लगा हुआ है कि ये टेररिस्ट था, चाहे कोई भी था, मुस्लिम था, नॉन मुस्लिम था, वी डोंट केयर अबाउट दैट, आई एम नॉट इंटरेस्टेड इन दैट, लेकिन ये भी किसी का बच्चा था, अब टैग इसका टेररिस्ट का लगा हुआ है उसके ऊपर, किस तरह इनको बचाएंगे हम। सर आप जैसे आपने फरमाया कि जो कानून करने वाले इदारे उनकी ज़िम्मेदारी तो है ही, मगर पेरेंट्स की भी ज़िम्मेदारी है ओवर सोसाइटी में जो दीकर रहने वाले उनकी भी, कि हमारा बच्चा उठ बैठ किस में रहा है, उसकी थॉट्स क्या हैं, उसको ब्रेन वॉश तो नहीं किया जा रहा। तो ये सारी चीज़ें हमें देखनी पड़ेंगी और ये भी देखना पड़ेगा कि किस तरीके से हम अपने बच्चों को बचा सकते हैं, माशरे को ईवल आई से, ईवल सोसाइटी से, यही जो गलत गैदरिंग उससे कैसे बचा सकते हैं। और इसके अलावा जो सोशल मीडिया और जो टीवी और ये चीज़ें, सोशल मीडिया ने तो बिल्कुल ही इंसान को एक अपने आप को महदूद करके रख दिया। सोशल मीडिया भी एक बड़ी इसमें है कि लोगों को ब्रेन वॉश, वो बच्चा देख रहा है तो क्या देख रहा है, इस चीज़ को भी देखें कि वो किन लोगों के साथ लिंक है, उसका उठना बैठना किस लोगों के साथ, किन लोगों से कम्युनिकेट कर रहा है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो हमें देखनी है और हमने अपनी आँख खुली रखनी है, क्योंकि हमारी फाइनेंशियली ज़िम्मेदारियां हैं कि हमने कमा कर भी देना है और घर को भी देखना है। अगर बच्चों हमारी जो हमारा जो पूरा नस्ब लैन है ना, हमारे वालदैन के जो बनना है उनके बच्चे हैं, और आपके बच्चे ही गलत ट्रैक पर चले गए तो आप पैसे को क्या करेंगे। तो ये चीज़ है कि अपने बच्चों को भी नज़र रखनी है, उनकी अच्छी निगहदाश्त, खाने जैसे खाने का और पहनने का रखना है, उसकी सोचों को भी देखना है, उनकी सोसाइटी, उनकी उनके थॉट्स को, उनको उनको एक गोल आप दें अचीव, क्या गोल, गोल क्या रखते हैं, क्या उनके साथ कम्युनिकेशन रखेंगे तो आपको पता चलेगा बच्चा किस तरफ जा रहा है। तो ये सारी चीज़ें हैं, सारे अवामिल मिलकर ही इंसान को एक अच्छा इंसान बनाते हैं, एक अच्छी सोसाइटी बनाते हैं। तो ये सारी ओवरऑल सारी सिचुएशन है, जैसे शहजाद ने पहले कहा एक वो लड़की आज माफ़ी मांग रही है, तो वो ऐसे हालात पे क्यों पहुंची साहब, उसने अपना लिबास जिस लिबास में थी पहले वो दुनिया के सामने था, हमें कहने की जरूरत नहीं है, अब उसने वो लिबास भी उतार के दूसरा लिबास पहन लिया है कि एक बार मुझे अपने मुल्क में वापस आने दें, लेकिन इन्होंने रिफ्यूज़ किया। हाँ मैं नहीं कहता हूँ गलत किया सही किया, मतलब जो उसने किया लड़की ने वो तो गलत था, लेकिन ये जब गवर्नमेंट है ये कि गलत इन्होंने किया आने नहीं दिया या आने दें, दैट्स नथिंग टू डू विद अस। कहने का मतलब है
बुनियादी बात यह है कि उसने जो गलती की है उसने रियलाइज किया है, और उसने क्या जवाब दिया उसमें कि जी मुझे जिन लोगों ने भी, हमें कोई तालिक नहीं लोगों से, ना हम बात करना चाहते हैं, लेकिन जिन लोगों ने यह काम किया मुझे, मेरा माइंड वॉश किया मुझे, ये कि मैं बच्ची थी, मेरी उम्र 13 थी, 14 थी, 15 थी, जो भी थी, कि मुझे उस वक्त अपना होश नहीं था और इन लोगों ने मुझे इस घेरे में डालकर यहाँ तक इन्होंने मेरी ज़िंदगी ख़त्म कर दी। अब मुझे बताएं कि आया जो उसको आने दें तो वो भी रिस्क है, उसको ना आने दें तो वो अपनी जगह रो रही है। तो इसलिए हम आप लोगों को ये कह रहे हैं कि कम से कम जहाँ बच्चों को भेजते हैं वहाँ थोड़ा सा टाइम निकाल कर ना, बाकी आपके लिए इतना टाइम होता है, इतना टाइम होता है हमारी कम्युनिटी के लिए, इतना टाइम होता है ना बेफजूल कामों के लिए। मैंने कितनी बार भी कहा है ना, हज़ार बार कह चुका हूँ, भागे जाते हैं, दौड़े जाते हैं कि पता नहीं वहाँ पे 50% सेल होगी, खाना आधा प्राइस का मिलेगा, भागे जाते हैं हम वहाँ से, को आ जाए कोई भी लीडर आ जाए, कोई हम भागे जाते हैं, ढोल गले में बाए हुए भागे जाते हैं, ढोल को डंडा लगाया हुआ है, चलो जी भाई जी वहाँ पे आया है, फूलों के हार लेकर भागे जाते हैं। सही, अगर और कोई मसला हो, किसी मौलवी पीर मंत्री के पास जाना हो, तो भाई हम वहाँ पे गिरकर जो है ना उनके कदमों में झूमते हैं कि भाई जी एक बार ये हमसे राज़ी हो जाए क्योंकि इसने हमें सब कुछ देना है। सही, ये तो हमारी कम्युनिटी के हालात हैं जो मैं रो रो कर बता रहा हूँ और हज़ार बार बता रहा हूँ, लेकिन लोगों को अब तक भी समझ नहीं आ रही है कि हमने इस मुल्क में रहकर 70 साल, कई लोगों को तो 70 साल हो गए कि इस मुल्क में रहते हैं, कि खुदा रहा बाकी कौमें भी देखें, बाकी लोग भी देखें कि या आया ये वो काम कर रहे हैं, ये तो जाहिलियत का सबसे बड़ा निशान है जी। लेकिन ये फिर भी यहाँ रहकर ये ख़त्म नहीं हो रही है। मेरी बातों से बहुत लोगों को दुख होता है, मुझे पता है, और बहुत मुझसे रब्ता करते कि भाई जी आप जो है ना बड़ी अच्छी अच्छी बातें करते हैं, बड़ी करारी बातें करते हैं, लेकिन भाई ये आपके फ़ायदे के लिए कर रहे हैं, ये आपके बच्चों के लिए कर रहे हैं, आपके लिए करें कि एक जान भी आप बचा सकें। यू सेव वन ह्यूमन, यू सेव द यूनिवर्स। कहने का मतलब ये है, बताने का मतलब ये है। मिर्ज़ा साहब, मेरे पास गालबन सिर्फ 3 मिनट हैं और फ़ोन लाइन भी प्रोड्यूसर साहब कह रहे हैं कि बहुत आ रहे हैं, अभी मुझे समझ नहीं आ रही फ़ोन उठाऊँ या आपसे आखिरी मैसेज लूँ। और टेक्स्ट मैसेज में मेरे पास 3-4 और नाम भी हैं, मैं माजत चाहता हूँ, मैं सब के सवाल नहीं ले सका और सबका नाम भी नहीं ले सका हूँ। मुझे पता कि आप लोग बड़ी मोहब्बत और प्यार के साथ ये प्रोग्राम देखते हैं। आई रियली अप्रिशिएट दैट, ऑनेस्ट हैंड ऑन हार्ट आई अप्रिशिएट योर लव एंड योर सपोर्ट फॉर मेकिंग योर ब्रिटेन योर नंबर वन यू नो चैनल एंड ऑल्सो प्रोग्राम एंड कांची टीवी योर नंबर वन चैनल। लेकिन मिर्ज़ा साहब, 1-2 मिनट 1.5 मिनट है आपके पास, तो मैं चाहता हूँ कि आखिरी 1.5 मिनट में आपका क्या मैसेज है, और इस बेचारे के लिए चाहे वो किसी मज़हब का ही है, हम सब बहन भाइयों से रिक्वेस्ट करते हैं कि आज शाम अपने घर में जहाँ भी आप हैं इसके लिए ज़रूर दुआ करनी, इसकी फैमिली के लिए ज़रूर दुआ करनी जिसके साथ ये हादसा हुआ है। इट्स वेरी वेरी सैड, ऑनेस्टली वेरी इमोशनल एंड वेरी वेरी सैड। जी मिर्ज़ा साहब, शहजाद, यकीनन हम आखिरी जो लिबरल वर्ब यही है कि इस वाक़े को हम कंडेम करते हैं और ये चाहते हैं कि इस वाक़े के पीछे जो भी लोग मुलव्वस हैं उनको करार वाक़े सज़ा देनी चाहिए, एक्सपर्ट कोई भी सख्त से सख्त सज़ा देनी। और बिल्कुल जैसे हमने पहले भी इसको डिस्कस किया कि सॉफ्ट जो हमारे लॉज हैं उनके अंदर थोड़े से अमेंडमेंट करनी चाहिए, और ये कानून जो हमारे MPs हैं उनको देखना है कि वो ये उन्हीं का एक कुलीग था, बेशक उनका अपना कुलीग था, इसकी जगह वो भी हो सकते थे। तो ऐसे कानून बनने चाहिए कि मुजरिम को कोई भी सॉफ्ट कॉर्नर ना मिले कि जिससे वो दोबारा इस तरह से कर सके या दूसरों को और मौका मिल सके। यार हुआ क्या है, 2-2.5 साल रह कर गया है ना, छुटकर आ गया। तो इस केस को प्राइम केस बनाना चाहिए और एग्जाम्पल बननी चाहिए कि आइंदा इस मुल्क के अंदर ये चीज़ें ना हो सकें। मिर्ज़ा साहब, वंस अगेन थैंक यू वेरी मच फॉर कमिंग ऑन टू योर ब्रिटेन, थैंक यू वेरी मच फॉर कमिंग ऑन टू कांची टीवी, आई थैंक यू वेरी वेरी मच सर। थैंक यू सर, यू ऑलवेज वेलकम सर। ये जिस तरह मैंने कहा, ये आपका चैनल है, मैं भी आपका हूँ, चैनल भी आपका है, जब भी आपका जी चाहे, जब भी कोई ब्रेकिंग न्यूज़ का मौजू हो तो यू आर मोस्ट वेलकम। कि यहाँ पर आपकी जो एडवाइस होती है लाखों हज़ारों लोग देखते हैं और अप्रिशिएट भी करते हैं। ऑन दोज वर्ड्स
And thank you very much for watching County TV. Thank you very much for watching Your Britain. See you every Monday, 5 p.m. UK time, only on your number one entertainment channel, broadcasting to over 180 countries around the globe. If you missed this program, not to worry, you can catch me back on Friday, 2 p.m. in a repeat show. Other than that, Facebook, social media, YouTube, you can watch this program. Next week, new face, new topic, new subject. Till then, love, respect and peace for each and every one of you. And also let me remind you, don't forget that the COVID rates are going high again. You know, we're losing 40, 50, 60 people a day. So please make sure hands, space, safe, wash your hands and keep a distance and so on. We're not completely out of this COVID situation at this moment. So make sure that you look after yourself and your loved one. Keep spreading love, peace and harmony. Till next time, same place, same time, Monday, 5 p.m. UK time in Your Britain Live. Love, peace, respect for each and every one of you. Bye-bye.